जाने के बाद हर बंदे से सवाल होगा, मर रब्बुक का, तेरा रब कौन है, माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है। और फिर एक प्यारा सा चेहरा दिखाया जाएगा और पूछा जाएगा, माँ खुद तकूदू फिहादर रजुल, इस मुबारक चेहरे वाली हस्ती के बारे में दुनिया में क्या कहा करता है। और तीनों सवालों का जवाब हमें पता है। और रब्बुक का, माँ दीन का, दीन ये इस्लाम, दीन मेरा इस्लाम है। हमें पता है किसका चेहरा दिखाया जाएगा, क्या कहेंगे, हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो मेरे आका जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन इतना सिंपल नहीं है। हाँ, सवाल भी पता है, जवाब भी पता है।